दोस्तों, अगर आपको यह जानना है कि बाढ़ ने बिहार में किस कदर तबाही मचाई है तो उसके लिए आपको पिछले कुछ सालों के रिकॉर्ड्स को देखना होगा। साल 1987 बिहार में बाढ़ से 1400 लोगों की जान चली गई, 5300 जानवर भी मारे गए। साल 2000 336 लोग मारे गए। साल 2002 490 लोग मारे गए। साल 2004 880 लोगों की जान चली गई। साल 2007 1290 लोग मारे गए और 2500 से ज्यादा जानवर भी मरे। यूनाइटेड नेशंस ने इस बाढ़ को बिहार के इतिहास का सबसे खराब बाढ़ बताया। साल 2008 260 लोगों की जान चली गई। साल 2011 250 लोग मारे गए। साल 2013 200 लोग मरे। साल 2016 250 लोग मरे और साल 2021 350 से ज्यादा लोगों की जान चली गई बाढ़ की वजह से। अब आप खुद बैठकर जोड़ लो कि पिछले कुछ सालों में बाढ़ से बिहार में कितने मासूम लोगों की जान जा चुकी है और आने वाले सालों में अभी कितने मासूम लोगों की जान जानी बाकी है।